कि आपके घर में भी बच्चों को बार बार सर्दी जुकाम खांसी बुखार होता रहता है, नाक बहती रहती है, हल्की हल्की खांसी आती रहती है, जब मौसम बदला और ये आप प्रॉब्लम शुरू, आपको भी बार बार अपने डॉक्टर्स के पास जाना पड़ता है। तो 3 मेडिसिन जो मैं आपको प्रिकॉशनली बता रहा हूँ और आप देते रहें, बच्चों को जरूर रिलीफ मिलेगा। पहली एक्ोनाइट 30, जिसकी 5-5 बूंद दिन में 4 बार दें। दूसरी ब्रेनिएट 30, जिसकी 5-5 बूंद दिन में 4 बार दें। और तीसरी द मोस्ट इंपॉर्टेंट, फ्लू के लिए इन्फ्लूजाइनम 200। दोस्तों 5-5 बूंद दिन में 3 बार इन तीनों मेडिसिन को आप देते रहें और देखिएगा कि रिस्पॉन्स बहुत जल्दी आएगा, कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। थैंक यू।